नमस्कार आपण पाहत आहात जी एस नाईन न्यूज रस्ता बनवण्याआधी नागरिकांची मागणी प्रतिनिधी वसीम आझाद सिल्लोड तालुक्यातील भराडी येथे रोडचे काम सुरू होण्याआधी नागरिकांनी दिली एक खुशीची बातमी की हा रस्ता वीस वर्षे अगोदर जसे बाबू मिया कॉन्ट्रॅक्टदार व्हाईस चेअरमन मजूर फेडरेशनच्या हस्ते काम झाले होते तरी आम्हाला पुढची कामेही तसेच हवे त्यातच गावकऱ्यांनी अशी मागणी केली की जसे रस्त्याच्या कामाच्या वेळेस जे काही रोड बनवण्यासाठी सामग्री लागते त्याचे एक फलक व त्या फलकासोबत रस्ता बनवणाऱ्या कॉन्ट्रॅक्टदार व ठेकेदार यांचे फोन नंबरचेही उल्लेख असावे तरी त्याप्रसंगी शेरू सौदागर जुबेर सौदागर शहाबाज आकाश गायकवाड शिवा नवटे आदी उपस्थित होते हॅलो दोस्तो फिर आया हो एक नई खबर के साथ आपके सामने आपका दोस्त वसीम आजाद आज हमारा आना हुआ भराड़ी के अंदर ही है भराड़ी के अंदर क्योंकि यहाँ पर जो है एक सीमेंट रास्ता नया बनने वाला है आइए गाँव को गाँव से जानते हैं कि ये रास्ता कैसे बनना चाहिए और इससे पहले ये रास्ता बना हुआ था ये कैसा था आइए हमारे साथ में सामाजिक कार्यकर्ता शेरू भाई उनसे जानते हैं नमस्ते मैं भराड़ी से शेरू भाई चांद शेरूभा सौदागर सौद्य समाज सेवक मैं तकरीबन ये रोड को बनने के लिए बीस साल हो गए बीस साल में ये रोड अभी सिर्फ मामूली फाइव परसेंट टचअप होगा कई बई गड्ढे हो गए और इसके बाद में हर साल को एक रोड बनता हमारी नदी का जो छः महीने में ख़त्म होता छः महीने में उसकी लाइफ है छः महीने में वो ख़त्म हो जाता और ये जो है ये बाबू सेठ कॉन्ट्रैक्टर सौदाघर ने बनाए थे इसको बीस साल हो गए और आज तक ये रोड वही मजबूत तो आप ये जो यहाँ पर जो दोबारा रोड बनने का काम हुआ तो उस कॉन्ट्रैक्टर ने पहले इस रोड का माप लेके जाना चाहिए ये कितनी इंच में बने हुआ है कितने मटेरियल में, में और इसी टाइप का रोड बनना चाहिए शुरू भाई ये जो रोड बना है तो ये आपने बताया कि 20 साल हो गए इसको दे, दे। और कई मई टचअप ये था आ, तो ये रोड जो नया बन रहा है ये ऐसा बनना चाहिए कि नदी में वैसा बनना चाहिए नदी के रोड तो सिर्फ बीस वो अपना बिल पास करने पुरते बनते हो वो मैं बोलता ना कि वो उसकी लाइफ छः महीने की है अभी मैं छः महीने में मेरे सामने अभी धुपकाले में बनाओ और कुछ बना भी नहीं तो ख़त्म हो गया कुछ पानी डाले नहीं डाले खतः अभी देखो रोड से जाके और तकरीबन हर साल को बनता हो और ये रोड जो है तो बाबू सेठ का अभी उनको भी गुजर के तकरीबन 12-13 साल हो गए बन तो ये रोड 20-25 साल हो गए रोड को बन के आज तक इसको कुछ भी नहीं तो ये रोड बनाने वाले ने पहले अपने दिमाग में ये पक्का फिट कर लेने का कि इसका बायोडाटा यहाँ पे लगाने का इसको कितना मंजूर हुआ कितना फिट का रोड है इसमें कैसा मटेरियल कौन सा सलिया नहीं तो ऐसे बहुत डिस्प्यूट काम चालू है भराड़ी के अंदर दो घाटियाँ मंजूर हुई थी तो एक बंदरी आप उसमें से बनते बनते वो आदमी भी नहीं रहती क्या कि ये घाटी है ये घाटी भी कई सालों से पड़ी थी तो अब ये इसका सौ टक्के काम होगा अपन अब इसका ओपनिंग होते होते क्योंकि इसका कोई वारिशदार नहीं है तो ये काम जो भी करने वाले ने पूरा उसका पूरा फुल फाइनल करने की गारंटी लेना तो काम करना अरे मटेरियल एक नंबर क्वालिटी का वापर किया और सही ढंग से रोड बनाना नहीं तो हम रोड को काम बंद कर देंगे ये हमारा जो है तो गांव का रोड है यार ये मेन मुखंड रोड है बाजार पेट से बस स्टैंड का आ रहा है जिसकी हालत देखो कि गांव में कोई नेता दादा आता नहीं कि हमारे शर्म आना चाहिए ऐसे नेता को हमारे गांव में जो है रोड अरे तुम रास्ते बदल के आ जाएंगे पर हम 24 घंटे हमारे को चलना है ना रोडों पर कई तो पटेल ने तो हमारा मेनवाड़े का रास्ता मंजूर है हुआ उसको बी बार का रोड लगा के और रास्ता ही गायब कर दिया कई ऐसे यहाँ पे बोर्ड गायब हो जा रहे रास्ते गायब हो जा रहे मंजूरियाँ गायब हो जा रहे तो ऐसा नहीं चलने वाला सबकी छानबीन होगी और इस देश में कायदा कानून है और हम कायदे पर पूरा विश्वास है कि हमारे कायदे से हमारा पूरा काम सौ सही होगा अगर ये रोड में थोड़ी भी भानगढ़ कोई ऐसा मनमानी मन का काम हुआ तो हम उसको बंद कर देंगे ये हमारा बोलना था हाँ, और आपसे मिलेंगे ये रोड का काम कैसा बनना चाहिए मजबूत बनना चाहिए कच्चा बनना चाहिए मजबूत कैसा बनना चाहिए मजबूत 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 कैसा बनना बनना चाहिए मजबूत चाहिए जैसे पहले रोड का काम मजबूत बना था अभी भी मजबूत बनना चाहिए अरे आपको बना चाहिए ये रोड का ये रोड का काम ऐसा बनना चाहिए की जैसे की ये पुराना रोड जो हमारा बीस साल तक अभी तक मतलब उसको कुछ ज्यादा डंप नहीं हुआ टूटा हाँ। नहीं फूटा नहीं बस थोड़ा थोड़ा स्क्रेच है उस पर अच्छा। बाकी जो हमारे पुराने पुल पूर का काम हुआ था हाँ। वो छह हाँ। महीने पहले हाँ। छह महीने पहले जो बारिश हुई थी वो बारिश में वो पुल, वो बारिश में वो पुल तीन बार गिरा तीन बार उसके, बार उसके बाद में बना फिर भी उसकी हालत जैसी की वैसी है उसमें कुछ ना कुछ थोड़ी सुधार होना चाहिए दादा कैसा बनना चाहिए अच्छा बनना चाहिए आप आते स्कूल के बच्चे यहाँ से गुजरते हैं उनसे पूछते हैं ये रोड कैसा बनना चाहिए इस ये रोड अच्छा बनना चाहिए पहले जैसा पहले जैसा ये रोड आप जो है तो आपने देखा कि रोड कैसा है आप कैसे बनना चाहिए हाँ ऐसे बनना बोहुत चाहिए बहुत बहुत मजबूती है ये रोड अच्छा हम यहाँ पर आए थे हमने जो है तो गांव वालों से जाने गांव वालों का कहना है कि ये जो रोड को 20 साल हो गए और 20 साल में जो तो कई मई टचअप है और कई मई गड्ढे ऐसे ही जो नया रोड बन रहा है वो मज़बूत बनना चाहिए हर गांव वाले की यही सही है तो हमारे चैनल के माध्यम से गांव वालों ने कहा है कि इसका जो भी कॉन्ट्रैक्टर इंजीनियर जो भी रहेगा ये गांव का रोड है और ये गांव का रोड ऐसा बनना चाहिए कि जैसे ये 20 साल से ये रोड टिका है और मरूम बॉम्या कॉन्ट्रैक्ट वाइट चेयरमैन पैटिशन इन्होंने ये रोड का काम करे थे और उनके हयाती में उन्होंने ये रोड खुद उनके खड़े रह के ये जीएसटी वस्तू व सेवा कर विभाग धुळे यांच्या वतीने एक जुलै दोन हजार चोवीस वर सोमवार रोजी सकाळी तालुक्यातील जामफळ राबविण्यात आले वृक्षारोपण कार्यक्रम संपन्न जिल्हा प्रतिनिधी दुर्योधन पाटील धुळे जीएसटी वस्तू व सेवा कर विभाग धुळे व सेवा कर दिनाचे औचित्य साधून वृक्षारोपण कार्यक्रम कार्यालयाने आयोजित केलेला होता माननीय श्री भानुदास माळी साहेब राज्यकर उपायुक्त धुळे यांच्या मार्गदर्शनाखाली पाचशे वृक्ष लागवडीची मोहीम शिंदखेडा तालुक्यातील सुलवाडे जांभळ प्रकल्पाच्या भोवती राबविण्यात आली वृक्षारोपण कार्यक्रम व पर्यावरण जनजागृती मोहीम या मोहिमेमध्ये सर्व अधिकारी व कर्मचारी यांनी हिरारीने सहभाग दर्शविला तसेच कार्यालयातही जीएसटी विभाग धुळे व सेवा कराचे औचित्य साधून विविध स्पर्धा आयोजित केल्या गेल्या तसेच एक नाटकही कार्यालयात आयोजित केले गेले होते